बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ रशीद हैदर गुजर। सबसे पहले तमाम तारीफ़ें उस रब्बे कायनात के लिए तो तमाम जहानों का पालनहार है। उसके साथ साथ दरूद व सलाम हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। नाज़रीन, आज अपने दोस्तों के हमरा एक मालूमाती टूर पर निकले हैं, तो आपको भी उस मालूमाती टूर में हम साथ साथ शरीक रखेंगे। इस टूर में जो मेरे साथ दोस्त शरीक हैं, जनाब मोहतरम मास्टर अरशाद अहमद गुजर साहब, वो इस टूर का हिस्सा हैं। उसके साथ साथ आईटी स्पेशलिस्ट हैं हमारे दोस्त मास्टर सईद अहमद संदा साहब, और उसके साथ साथ हमारे जो मोहतरम उस्ताद हैं जो गाड़ी को ड्राइव कर रहे हैं, वो जनाब मोहतरम ताहिर साहब हैं जो गाड़ी की ड्राइविंग सीट पे बैठे हैं और इस टूर में हमारे साथ साथ रहेंगे और हमें मुख्तलिफ मकामात की सैर करवाएंगे। नाज़रीन, आपको बताता चलूँ कि हमारा टूर जो है वो स्टार्ट हुआ है गड़हा मोड़ डिस्ट्रिक्ट बिहाड़ी से, और हम रास्ता टिब्बा सुल्तानपुर चौक मेतला पुल 14 यहाँ से होते हुए मुल्तान पहुँचेंगे। मुल्तान से निकलते हुए हम मुजफ्फरगढ़ और यहाँ से फॉलो करते हुए हम डेरा गाजी खान पहुँचेंगे। डेरा गाजी खान से हम सगी सरवर पहुँचेंगे इंशाअल्लाह, और अल्लाह पाक के फजल व करम से सगी सरवर से होते हुए फोर्ट मेंड्रो, और फोर्ट मेंड्रो से हम इंशाअल्लाह ताला वहाँ पर स्टे करेंगे। स्टे करते हुए वहाँ से हम रकनी, और वहाँ से होते हुए हमारी कोशिश है कि हम कोयटा तक आपके साथ साथ चलें, और कोयटा तक आपको इस मालूमाती जो हमारा विज़िट है इसमें हम आपके साथ साथ जो है वो पार्टिसिपेशन करें। तो नाज़रीन, इसके साथ साथ इस वक्त हम ट्रैवल जहाँ पे कर रहे हैं, तो मैं अपने इर्द गिर्द के जो नज़ारे हैं वो आपको मैं दिखाता चलूँ। अभी आप देख रहे होंगे जिस जगह पे हम सफ़र करते जा रहे हैं, ये पुल 14 का इलाका है। यहाँ से इस वक्त हम ट्रैवल करते हुए जा रहे हैं, तो इंशाअल्लाह ताला जहाँ पर भी अच्छे मकामात हम देखेंगे आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको हर वक्त मिल सके, और इस मालूमाती ट्रिप में आप भी साथ साथ महसूस हो सकें। नाज़रीन, अगली वीडियो तक इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।